सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं क्लोरफेनिरामाइन मैलेट, डेक्समेथॉर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 70 रुपये। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में आपको क्लोरफेनिरामाइन मैलेट 2 mg, डेक्समेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg तथा फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में। इस सिरप का ब्रांड नेम है एस्कोडेक्स जूनियर सिरप। यह सिरप ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा खांसी का सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में खांसी आ रहा हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे को सर्दी जुखाम हो गया हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सूखी खांसी आ रहा हो उसमें इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। नाक या कान में सनसनाहट हो उसमें इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चे में करते हैं। पुरानी से पुरानी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से करते हैं। इस सिरप को हम अपने बच्चे में जो 8 से लेकर 12 kg के आसपास हो उसे यह सिरप 3 से 4 ml दिन में 2 से 3 बार देते हैं और बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी या मतली होना, कब्ज की समस्या होना, चक्कर आना, पेट में दर्द या ऐंठन होना, सांस लेने में तकलीफ होना, गला सूख जाना, घबराहट होना इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के बारे में कि किन किन बच्चों में हम इस सिरप का प्रयोग नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, शुगर हो, दमा की बीमारी हो,
गुर्दे की बीमारी हो, दवा का रिएक्शन होता हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।